हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका मेरा एक नए वीडियो में। आज मैं बताने वाला हूँ, अगर आपके फ़ोन पे कॉल का रिंगटोन या वीडियो का आवाज़ जो भी साउंड है, वो कुछ भी साउंड आपका फ़ोन पे नहीं आ रहा है। जैसे कि मेरे पास एक सैमसंग का फ़ोन है, मेरे फ़ोन पे भी कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो सैमसंग के फ़ोन पे एक जो ऑप्शन होता है, वो अगर ऑन हो जाए तो कोई भी आपका वॉइस नहीं चलेगा। वीडियो का हो या गेम का हो या फ़ोन का भी रिंगटोन हो, कुछ भी नहीं बजेगा, पूरा सब साउंड पूरा ऑफ हो जाएगा। तो इस सेटिंग को ढूंढने के लिए हमको सबसे पहले सेटिंग्स पे जाना होगा। सेटिंग्स पे जाने के बाद हम लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। मैं जैसे कर रहा हूँ, आप लोग भी वैसे ही करते जाओ। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा। एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद आप लोगों को हियरिंग एनहेंसमेंट में जाना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो म्यूट ऑल साउंड, यहाँ पे लिखा हुआ है म्यूट ऑल साउंड। तो ये अगर ऑन होगा तो आपका कोई भी साउंड, फ़ोन का पूरा सब साउंड बंद हो जाएगा। आपका वॉइस का रिकॉर्डिंग का साउंड हो, गेम का साउंड हो, कॉल का साउंड हो, सब बंद हो जाएगा, म्यूट हो जाएगा। अगर ये सेटिंग ऑन है तो आपका सब बंद हो जाएगा। तो आपका भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो एक बार ये वाला सेटिंग चेक कर लीजिए। अगर ये वाला सेटिंग ऑन है तो इसको ऑफ़ कर दीजिए। ऑफ़ कर देने से आपका सब साउंड पहले से आ जाएगा। ठीक है गाइस। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।